तो हाय फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक एमटी बाइक आया है जो कि उसका पीछे वाला टायर जो चेंज करेंगे। आपको बताऊंगा किस तरह चेंज होता है, तो बने रहे वीडियो में, स्किप मत करना। आज मैं बताऊंगा किस तरह से खोल के ट्यूबलेस टायर चेंज करते हैं। ठीक है, देख सकते हो ये वो बाइक है। ठीक है, इसके पीछे जगह हम लोग जो है CAT का टायर है, देख सकते हो। ये वाला फिटिंग करूंगा मैं। देख सकते हो इसका जो साइज है 140 70 17 साइज का टायर है, ट्यूबलेस टायर। ये आज मैं फिटिंग करके आपको बताऊंगा, तो बने रहे वीडियो में, स्किप मत करना। तो चलो बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, एक ताली भर इधर ऐसा रखना है, पैर को इधर प्रेस करके रखना है और इधर ऐसा प्रेस करना है। ये थोड़ा हार्ड रहता है, इसको डालने टाइम में देख के डालना है। ठीक है, इसी तरह ही डालना है। तो फ्रेंड्स, मैंने फिटिंग कर लिया था, तो बाद में फिटिंग करने के बाद चेक करा तो वेल ऑलरेडी कट हो गया था, तो इसलिए इसको हम अब कट करके नया वेल डालेंगे। ठीक है, देख सकते हैं वेल कट हो गया है।
तो देख सकते हो फ्रेंड्स, ये जो है जो डिस्क पैड जो है इसको थोड़ा आगे ऐसा धकेलने का है, ठीक है। आगे से खींच के ये लॉक जो नीचे है आगे से खींच के पीछे को लेकर है, ये वाला जो देखो ये जो लॉक है इसको आगे लगाना है, आगे पीछे को ऐसा धकेलना है। देखो इस तरह ये आके बराबर परफेक्ट बैठ गया, देख रहे हो इतना आसान से लगा दिया मैंने। तो इसी तरह से डिस्क पैड लगाते हैं MT-15 में। देखो ये लग गया कैसा बन गरम ब्लू व्हील में गिरी नहीं आओ भी रहेंगे बहुत कल फिर एक मेरा बड़ा भाई का क्या ऐसा ट्यूमर निकला भी 12% बढ़ गया। हर प्रॉब्लम गरम भी दिखिए जी गरम में। तो काम देखो टायर फिटिंग हो चुका है, काम फिनिश हो चुका है। फिनिश होने के बाद याद करके पीछे ब्रेक को इस तरह से अप एंड डाउन कर लेना है, क्योंकि ब्रेक जो है वो नहीं लगता है तो पता नहीं चलेगा कस्टमर को। तो इस तरह से प्रेस करके आपको चेक करके देना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखे मैंने किस तरह ट्यूबलेस टायर जो कि MT का पीछे चक्का जो ट्यूबलेस टायर है वो फिटिंग किया। तो इसी तरह फिटिंग करना है, ठीक है। और आपका भाई आपके लिए इसी तरह नई नई वीडियो लेकर आता रहेगा, तो आपका भाई को प्लीज़ सपोर्ट करना, लाइक एंड सब्सक्राइब करना, ठीक है।